अधिक पूजा पाठ करने वाले लोग ज्यादा दुखी क्यों दिखाई देते हैं? जानने से पहले अपने प्यारे हाथों से वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए जानते हैं। पहला कारण, ईश्वर उसी की परीक्षा लेते हैं जो दिल से उनका भक्त होता है। वो देखना चाहते हैं कि कठिन समय में भी आपका विश्वास अटूट है या नहीं। दूसरा कारण, भगवान जिससे सबसे ज्यादा प्रेम करते हैं उसे हर मुश्किल से मजबूत बनाकर निकालते हैं ताकि भविष्य में कोई भी परेशानी उसे तोड़ न सके। तीसरा कारण, इस समय भले ही आपको लगे कि भगवान मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं, पर यकीन मानिए आने वाला समय अद्भुत होता है। हर दर्द, हर संघर्ष आपको एक नई ऊंचाई तक ले जाने के लिए होता है।